हेलो गाइस। आज फिर थारो मेरा एक न्यू ब्लॉग में स्वागत है। और गाइस आज इतना टाइम वेस्ट कौन करूँ, बिल्कुल 2 मिनट को ब्लॉग बनाऊँ सिर्फ, इतना ही टाइम है, मन ज़्यादा टाइम को नहीं। और के भाई गौ माता ब्यागी देखा मैंने। और आज एक चीज़ बनाऊँ जो को आपनो हुआड़ो दूध है नहीं, मतलब गा ब्यावे जी ना भी मन मम्मी गयो भाई नजलो ठीक वै जिना देखो मेरो है कोनी है वीरा गया भी हो है। अब है पहला थाने गऊ माता ने दिखाऊं बाकू का ठीक ठाक है कि नंदलाल ने दिखाऊं मावी को नाम टिक के नंदलाल। और ये बाहर तो बहुत ठंडे रास में नहीं, काम ने भी बहुत ही मोड़ो करती है। देखा गऊ माता ने आ देखो आ बैठी वो देखो नंदलाल छोटो शो नंदू है। वो नंदू नंदी कहानी भाई नंदू है ये नंदू नंदू जसो तो हुत्ती पड़ी है नहीं बिन दिखाणु हर बागार नंदू मेरो नंदू भाग गया। नंदू को देखो छोटो सो। तो भाई अभी मैं दूध ने गरम चढ़ा दियो और वो गरम होने लाग रहा है। और अभी वो गरम है जी और बिल्कुल पाट जी फिर इन्होंने मतलब बिल्कुल छान और जरिया हूँ इन अंदर घी और कोई चीनी मिला ले, मैं तो गुड़ मिला। और फिर इन जिमलियों होगी ना शेयर कौन करनो मतलब बांटनो को नहीं हुआ और एक लो ही खाना हुआ जितो बनानो जितो भावे बितो बना ले। और जिना गया भाई उन्हें जड़ो ठीक है जय देखा मेरो तो आई को नहीं हो देखो मैं तो बना लियो। और देखो देखने में तो भाई तो प्यारो लग गया कि तो टेस्टी बनियो है केटा ना है वो तो केठा टेस्ट कर देखा शौक बनिया। वो दिखा दो सूरज। और ये अभी मैं करूँ मिनट टेस्ट किसी बढ़िया। और देखो माँ मन तो सालो ले दियो नयो देखो नयो। वो देखो भाई आज माँ मन नयो दुसालो ले दियो और इसी हासु भगवान हगड़ा नहीं दिया।